बाबूसर टॉप है, यहाँ जो है वो बर्फ़बारी हो गई है और सयाह जो यहाँ पे आए हैं बहुत महसूस हो रहे हैं। तरफ चारों तरफ कुछ लोग ये आग पे सेक रहे हैं। बाबूसर टॉप, हाथ कांप रहे हैं, ठंड इतनी है कि हाथ कांप रहे हैं, शायद कैमरा भी कांप रहा हो। बाबूसर टॉप पे कभी कभी ये भी होता है, बर्फ़ का तूफान आया और ये भी बिल्कुल विजिबिलिटी ज़ीरो है और नीचे कुछ नज़र नहीं आ रहा। यहाँ से हालांकि इतना खूबसूरत मंजर है नीचे, लेकिन अभी देखें बर्फ़बारी हुई है और उसके बाद जो है वो बादल ही बादल है। सामने शायद आपको बर्फ़ के पहाड़ देख सकते होंगे, लेकिन बिल्कुल विजिबिलिटी ज़ीरो है। आप देख सकते हैं ये बाबूसर टॉप है। चलो भाई तो बाइक की तरफ चलते हैं। देखिए नीचे बिल्कुल नहीं कुछ दिख रहा। ये जनाब वाली बाबूसर टॉप, ये ऊपर देख सकते हैं, इसको बादलों ने घेरा हुआ है क्योंकि ऊपर बर्फ़ का तूफान आया है और बर्फ़बारी हुई है और इस वजह से ऊपर जो है वो बादल हैं और नीचे खूबसूरत मंजर है। आप देखें और गाड़ियाँ अभी भी जा रही हैं। ये ऊपर रास्ता जाता है और ऊपर ये वहाँ पे जा रहे हैं जहाँ पे बादलों ने बाबूसर टॉप को घेरा हुआ है। वाओ, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, वाओ।